पापा देखिए देखिए, मेरा मछली वाला गुब्बारा कितना बड़ा और चमकदार है। पापा रुकिए, इसके अंदर से कोई आवाज आ रही है। लगता है कोई रो रहा है। पापा, गुब्बारे के अंदर छोटी सी मछली फंस गई है, उसे बहुत तकलीफ हो रही होगी ना। डरो मत बेटा, हम अभी उसे बचा लेंगे। अच्छे बच्चे हमेशा दूसरों की मदद करते हैं। वाह पापा, छोटी मछली बच गई। मैं हमेशा हर छोटी जान का ख्याल रखूंगा।